पाकिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल और इंटरनेशनल होने वाले वाक़यात को अगर हम जोड़ें तो पाकिस्तान किस सिचुएशन में खड़ा है, पाकिस्तान को इस टाइम क्या करने की ज़रूरत है, पाकिस्तानी सियासी क़यादत क्या कर रही है और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की आर्मी का क्या किरदार है। ये सारे ही सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेंगे। और नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि इंडिया ने इस जंग के अंदर तुर्की को भी घसीट लिया है। तुर्की को कैसे इस जंग में लाया जा रहा है, ये भी इसी वीडियो के अंदर आपको बताया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर आतिफ़, आप देख रहे हैं टीवी पाकिस्तान। इंडिया के अंदर होने वाला ब्लास्ट, उसको हम दहशतगर्दी का वाक़या कहें या एक इंसिडेंट, भारत अभी तक खुद ये फ़ैसला नहीं कर सका कि अपने इस वाक़ये को किस चीज़ का नाम देना है। इंडिया ने डायरेक्टली ये बात नहीं की कि पाकिस्तान इसमें मुलव्वस है। इंडिया ने तुर्की का नाम ले दिया और तुर्की के बारे में इंडिया ने ये कहा है, होने वाला जो ब्लास्ट था उसका जो एक हैंडलर है वो तुर्की से राब्ते में था। और तुर्की के थ्रू वो पाकिस्तान से राब्ता एक जोड़ रहे हैं और इस तमाम वाक़यात के अंदर आहिस्ता-आहिस्ता आपको पता है जो कुछ इंडिया चाहता है और करना चाहता है, उसी तरफ आहिस्ता-आहिस्ता वो अपनी बातों का रुख को मोड़ रहा है। इंटरनेशनल लेवल पे इसके क्या असरात होंगे, पाकिस्तान को इस टाइम क्या करने की ज़रूरत है, अफ़गानिस्तान क्यों पाकिस्तान का साथ नहीं दे रहा? सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान की, जिसकी 40 साल मेज़बानी करने के बावजूद भी अफ़गानी नमक हरामी अगर इनको ना कहा जाए तो क्या कहा जाए कि 40 साल की मेज़बानी की गई और उनके हर मुश्किल वक़्त के अंदर पाकिस्तान उनके साथ खड़ा रहा, लेकिन आज वो हमारे दुश्मन इंडिया के साथ जाकर खड़े हो गए हैं। और उनके एक मिनिस्टर ने अभी कल ही मीटिंग में कहा है कि पाकिस्तान से तजारत वगैरह टोटल बंद कर दी जाए और उसके मुतबादल रूट वगैरह तलाश किए जाएँ। जबकि अफ़गानिस्तान को पता है कि पाकिस्तान के बगैर वो इंटरनेशनल लेवल पर सर्वाइव नहीं कर सकते, तजारत नहीं कर सकते। लेकिन जैसा कि आपको पता है अफ़गानिस्तान के ईरान के साथ भी मामलात के इतने ताल्लुकात इतने अच्छे नहीं हैं। अफ़गानिस्तान बस ज़िद है अपनी हठधर्मी पर कि किसी भी तरीके से वो पाकिस्तान के कहने पे आने के लिए तैयार नहीं है और वो पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम इंडिया की तरफ देखते हैं तो इंडिया कहता है कि संदूर ऑपरेशन जो उन्होंने शुरू किया था जिसमें उनको एक सुबकी का सामना है और अपनी हार को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। ट्रंप ने 45 मरतबा दोहराया कि पाकिस्तान ने इंडिया के 7 तैयारे गिरा दिए। क़ीमत को मिटाने के लिए इंडिया बार-बार ये कहता रहा कि पाकिस्तान से अभी जंग खत्म नहीं हुई। अभी ये एक बीच में गैप लिया गया है और ऑपरेशन जारी है और इसको दोबारा किसी भी टाइम हम शुरू कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इसी ऑपरेशन को दोबारा शुरू करने के लिए इंडिया एक जवाब पैदा करना चाहता है जो कि दिल्ली इंसिडेंट की शक्ल में इंडिया के पास आ चुका है। तो नाज़रीन, आहिस्ता-आहिस्ता एयर स्पेस बंद की जा रही है। इंडिया ने पाकिस्तान को एयर फोर्स के मुकाबले पर पाकिस्तानी पीएएफ को चैलेंज किया तो मुँह की खानी पड़ी। उसके बाद पाकिस्तान आर्मी को चैलेंज किया तो मुँह की खानी पड़ी, जहाँ पर पाकिस्तानी नेवी इंडियन नेवी की बनिस्बत काफ़ी कमज़ोर नज़र आती है। और अगर हम क्वांटिटी अदाद-ओ-शुमार की बात करें तो पाकिस्तान नेवी इंडियन नेवी के मुकाबले में 4 गुना छोटी फ़ोर्स हम कह सकते हैं। इंडिया के पास एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद है, इसके अलावा उनके पास डिस्ट्रॉयर सबमरीन्स मौजूद हैं और वो टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसके सर पे इंडिया समझता है कि हम पाकिस्तान को समुद्रों में हरा सकते हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी एयर फ़ोर्स भी तादाद में काफ़ी छोटी थी, पाकिस्तानी आर्मी भी काफ़ी तादाद में इंडियन आर्मी से कम है। लेकिन अगर इन 2 मुकामात पर पाकिस्तान ने इंडिया को हराया तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद से हम समुद्रों में भी इंडिया को वो मज़ा चखाएँगे जो उसने सोचा नहीं होगा। आहिस्ता-आहिस्ता इंडिया अमेरिका की तरफ रुझान कर रहा है। हालाँकि अमेरिका ने प्रेशराइज़ किया, उस पे पाबंदियाँ लगाई, लेकिन अमेरिका चाहता था कि इंडिया हमारी तरफ आ जाए। अमेरिका नहीं चाहता कि इंडिया रूस की तरफ मूव करे या चाइना की तरफ मूव करे। क्यों? कि वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं होने देना चाहता। अमेरिका चाहता है कि दुनिया के अंदर जंगें लगती रहें और उसका असला बिकता रहे। तो नाज़रीन, मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख़्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।